अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरे दोस्तों अजीज़ साथियों, सर्दियों में बहुत से हमारे हजरात की ये शिकायतें होती है सांस की, बलगम की, हार्ट ब्लॉकेज की। दोस्तों मैं बता देना चाहता हूँ, ये आप देख पा रहे होंगे, ये सोंठ है। बस आसान सा नुस्खा है, इंशाअल्लाह अज़ीम हर हार्ट के ब्लॉकेज को सही करने वाली दवाई है। ये सांस फूलने वाली समस्याओं को दूर करने वाली दवाई है, नज़ले ज़ुकाम वाली समस्याओं को दूर करने वाली दवाई है। दोस्तों करना क्या है, 20 ग्राम इसका पाउडर लेना है और 20 ग्राम ही इसमें गुड़ ऐड करना है और इसकी गोली बनानी है, चने के दाने के बराबर गोलियां तैयार करनी है। 2 गोली सुबह गर्म पानी से, 2 गोली शाम गर्म पानी से लेना है। इंशाअल्लाह अज़ीम 10 से 15 दिन में आपको आराम मिलेगा और सांस जैसी समस्या से निजात मिलेगी। वीडियो अच्छी लगी हो पेज को फॉलो करें, वीडियो को शेयर करें। खुदा हाफ़िज़।